इस बार सीधे बल्ले से खेला, बहुत ही बढ़िया शॉट, पूरी ताकत झोंक दी यहाँ पे ध्रुव ने। इस प्रकार की बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। बिल्कुल अब नहीं खेला। He caught it at just the right time. Perfect timing. Dhruv, well played. Ashok Kenny, Rockline Venkatesh, सब खुश। जरूर ऊपर होता है, इस बार कट किया, फिर से गैप में एक और चौका मिलेगा। बैक टू बैक बाउंड्रीज ध्रुव के लिए। महंगे ओवर की समाप्ति 36 पे। आप दूसरी तरफ थोड़े महंगे साबित हुए हैं। इस बार आगे आए, इस बार ड्राइव किया, स्क्वायर ऑफ द विकेट, और यहाँ पे 4 रन मिलेंगे ध्रुव को। बढ़िया फुटवर्क आप दर्शाते हुए पहले ही मन बना लिया था। हाँ जी, तो मैं बहुत पहले से कह रहा हूँ शायद 4 रन मिल सकते हैं। अच्छा गैप ढूंढा उन्होंने, और मैं स्ट्राइकर्स के लिए वैसे भी अभी जो इसकी बात करें, इतने मौके आप गवा नहीं सकते एक बड़े फाइनल में। इस बार उठा के खेला ध्रुव ने, इनसाइड आउट, जगह बनाई और 4 रन मिलते हुए उच्च कोटि की शॉट, कलात्मक स्ट्रोक। और अगर इतने मौके जी हाँ, 2 रन लेने में कामयाब रहेंगे और ध्रुव के 50 रन पूरे हुए। एक और बेहतरीन पारी। जी हाँ, 3 नंबर बल्लेबाजी करने के लिए आए थे, बहुत ही बढ़िया पारी। अपलॉड करते हुए सारे ही टीममेट्स, खिलाड़ी, समर्थक, और शतक पूरा किया ध्रुव ने फाइनल में। और शतक लगाना काबिले तारीफ पारी, और खासकर जिस प्रकार का साथ दिया है राजीव का। इस बार क्या 4 रन और मिलेंगे? फिर गैप ढूंढा और 4 रन। राजीव और ध्रुव की यही खासियत रही कि गैप्स में बड़े आसानी से ढूंढे। एक कवर स्वीपर और कैच लिया, बेहतरीन कैच सर्कल पर प्रदीप का। राजीव पिल्ले, there he goes! Now, बड़ा मैच जो ड्रॉ हुआ, and that's clean bowled. Dhruv is on a roll. Of it. Now what is the point of having all the riches in the world if you can't share it? Took a very, very important wicket of Pradeep. And a boundary of स्पिनर है और गति में अच्छा मिश्रण करते हैं। बहुत ही बढ़िया शॉट, सीधे बल्ले से खेला। डांस मूव से दर्शकों का मनोरंजन करती है, और ये बेहतरीन शॉट चौके की तरफ। वैलेंटाइंस डे भी है और संडे भी है। आखिरी गेंद इस ओवर की, और ये बड़ा शॉट खेलने का प्रयास, और बड़ा शॉट खेला, और ये 6 इस हार के इमोशन को की मुश्किल हो जाता है। और ये स्ट्रेट ड्राइव। Girls, are you listening? He's alone and single, so you guys have a chance. And one more thing. spree. This is his 4th 50 off the league. Congratulations, my friend. रोडिंग दे दो भाई, शक्ल छुपा दो भाई। देखने के बाद, colorful hairdos देखने के बाद चिंता सब चली जाती है। That's up in the air and went into no man's land, and that's a boundary. Well, thank you very much. All the very best. And back to you guys. Thank you so much, Poppy, and of course that was Prince. And that's So because of seeing them. सर तुम अभी आई ड्रॉप्स डाल दो भाई, तुम जिस तरह। अरे ये लगा Presentation of skills, and he's gone for the big one. And that is a big 6. देखा, बॉल का भी आने वाला है। Absolutely. दारोमदार इन्हीं पे टिका था और इन्होंने निराश नहीं किया। और इस वक्त सबसे फर्स्ट पोजीशन पे है अजय मेहरा जी। एंड मिसफील्डेड है। अगर आप सीधे सुपर फैन हैं तो बताइए फिलहाल ये एक बेहतरीन शॉट। What's going on in your head? It's the semis against Bengal. Well, Just wearing the same shorts. Superstition. Do you guys have something like that running in your team? I don't believe in it. जब तेज हो पिच तो एज जब जाता है तो आपके पास मौका नहीं रहता। ओह, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, फील्डिंग जो है, ये सारी जो अटेंशन है, ये अच्छा शॉट खेला बाउंड्री की तरफ जाते हुए, स्क्वायर लेग, और ये एक वेल। सैंडी एक बार फिर पर यहाँ पे शॉर्ट रन गेंद और गैप भेजने में, और ध्रुव बिल्कुल विपरीत खेल रहे हैं। ये स्ट्राइक रोटेट कर रहे हैं, सिंगल डबल ले रहे हैं, और इस सिंगल के साथ अर्शदक पूरा करते हुए ध्रुव शर्मा, एक और बेहतरीन पारी उनके द्वारा। 50 रन 38 गेंदों में, 1 छक्का और 7 चौके। This one played straight. Is it that? Does it go over?
goes again. Has he cleared it again? Yeah. एक और आक्रामक स्ट्रोक गैप ढूंढते हुए और इस बार 4 मिलेंगे. Simultaneously you can win 1 lakh rupee. This time inside out for the maximum. And he has played it. There's a fielder underneath. Has it gone over? Looking at Pranita right here, I think the secret behind their energy is their undying love for you, Pranita. And she's getting really nervous, so I can see that you're also really pumped up, and you know. So while you were growing up, what is the more they hit, I'm going to be cheering, and that's going to give energy. But I just hope we Tries it once again. Has he got it again? It seems it's gone miles. बहुत ही बढ़िया चेंज ऑफ पेस किया था. जिस बात की हम चर्चा कर रहे थे, डेथ ओवर्स में अगर आप विविधता भरी गेंदबाजी करेंगे तो बल्लेबाज मुश्किलों में पड़ सकता है. फिलहाल 2 74 रन बना करके इस समय पवेलियन लौट रहे हैं.